यार रफीक भाई ये अपना देख लो भाई 256 है एन स्पेक्स की, ठीक है। SSD बाबा देना ये 1 TB की ब्रांड न्यू लेक्सर इसके अंदर लगा रहा हूँ, वीडियो आपको मैं दे रहा हूँ। भाई कितनी है? बाबा इसको ओपन करके दो। जल्दी दे दो बाबा, मशीन खोल दी मैंने, तुमसे SSD नहीं खुल रही अभी तक। खोल ये लगाऊंगा इसके साथ। हाँ, और क्या? अरे यार बाबा तुम भी यार जल्दी में काम काम होता है। जल्दी में काम करो। हाँ अच्छा माँ जी तेरी गलती नहीं। हाँ जी, जल्दी तो टाइम देखिए। चलो ठीक है भाई, ये 1 TB हो गई है, बाकी मैं फ़ैन मैंने इसका साफ़ करके आपको पैक करके दे देता हूँ।